हेलो यूट्यूब। मैं राहुल दास और आप देख रहे हैं टेक्निकल ब्रदर्स। तो आज के वीडियो शुरू कर रहे हैं। तो शुरू करने से पहले बता देता हूँ, हमारे जो टेक्निकल ब्रदर्स जो चैनल है, तो उसको आप पसंद करते तो जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम रोज़ाना कुछ ऐसे नया नया वीडियोस लाते रहेंगे। तो आज का जो हमारा जो वीडियो है, एक नया पीसी के बारे में। जो पीसी होगा एक गेमिंग पीसी, फुल्ली गेमिंग पीसी होगा। तो उसका एक सेटअप और या बिल्डअप देख लेंगे आज। तो चलिए आज के बिल्डअप पीसी का बिल्डअप शुरू करते हैं। तो उसके पहले बोलते हैं, चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में एक नया दिन के साथ एक नया शुरुआत करते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के वीडियो। तो ये था दोस्तों। तो आज के इस वीडियो में पहले शुरू करते हैं पीसी गेमिंग के बारे में। तो पीसी गेमिंग आज हम बनाएंगे दोनों पीसी, इंटेल का और एएमडी वाला का। तो आप इंटेल का बनाना चाहते हैं तो उससे पहले मैं इंटेल का फुल्ली सेटअप दिखा देता हूँ, या असेंबल दिखा देता हूँ। उसके बाद मैं एएमडी का बताऊंगा, क्योंकि एएमडी की सिर्फ दोनों चीज़ अलग होगी, बाकी सब एक होगा। तो सबसे पहले आप क्या कर लीजिए, इंटेल कोर i5 खरीद लीजिए। क्योंकि इंटेल कोर i5 मैंने चूज़ क्यों किया, क्योंकि ये बेस्ट है आज के जो गेम्स वगैरह है। तो आज के लिए बहुत है दोस्तों, इंटेल 5 बहुत है, क्योंकि ये 3.1 गीगाहर्ट्ज पे चलता है, 6 एमबी कैचिंग सिस्टम से, और सीपीयू भी बहुत अच्छा है इसके साथ आपको कूलर मिल जाएगा, सीपीयू कूलर। इंटेल कोर i5 प्रोसेसर इंटेल का है, आप समझ ही सकते हैं कितना अच्छे ब्रांड का और अच्छी प्रोडक्ट उन्होंने बनाता है। तो उसका कीमत है 14,149 रुपीज़। तो ये फ्री डिलीवरी भी मिल जाएगा फुल्ली। तो दोस्तों आप जाइए और ये प्रोडक्ट ले लीजिए। इसका लिंक भी आपको मेरे इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैं इसका लिंक दे दूंगा, वहाँ पर जाइए और आप ये प्रोसेसर परचेस कर सकता है। तो ये एक अच्छी प्रोसेसर है, तो ये ले लीजिए, क्योंकि ये आने वाले 2-3 सालों में भी जो गेम आएगा, या 3-4 सालों में भी जो गेम आएगा, वो सब भी गेम इस पीसी में आप खेल सकते हैं, इस इंटेल i5 की साथ। तो कम से कम आप इंटेल i5 लेना ज़रूरत है आने वाले गेम के लिए। आप चाहे तो इंटेल i3 भी ले सकते हैं आज के गेम्स खेलने के लिए। आज के गेम्स जो है, जैसे GTA 5 भी अगर मैं बोल रहा हूँ, तो आज का जो पीसी हम लोग बनाने जा रहे हैं उसमें बहुत है ये इंटेल i3 के साथ। अगर हम लोग फ्यूचर की बात करें, तो मुझसे मेरी सजेशन होगा, या मेरी रेकमेंड मैं करूँगा इंटेल कोर i5 को, क्योंकि ये मीडियम लेवल पे बहुत अच्छा है, गेमिंग प्रोसेसर है। और गेमिंग प्रोसेसर भी ना कहो तो अच्छी प्रोसेसर तो ज़रूर है, इंटेल i3 से भी बेटर है। तो इंटेल i7 मैंने क्यों नहीं चूज़ किया, क्योंकि इंटेल i7 ले सकते तो अच्छी बात, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा गिनती और कीमत उसका ज़्यादा है, तो काम भी ज़्यादा ही करता है, पर बहुत है इसका डबल है। तो उसके बाद सेकंड आता है गीगाबाइट का मदरबोर्ड। तो गीगाबाइट H81MS1 मदरबोर्ड है ये मदरबोर्ड भी बहुत अच्छा एक मदरबोर्ड है। यहाँ पर 2 आप रैम लगा सकते हैं, 8-8 करके, मतलब 8 GB करके 2 रैम लगा सकते हैं, 2 रैम का स्लॉट है यहाँ पर। तो यहाँ पर इंटेल i7 तक इसको सपोर्टेड है। तो ये मदरबोर्ड भी बहुत अच्छा है और हाई स्पीड के साथ है, देखने में भी अच्छा है। और गीगाबाइट तो आप जानते हैं, शायद ये नहीं जानते तो जान लीजिए, गीगाबाइट 3 इयर्स के वारंटी देता है इन इंडिया। तो 3 इयर्स के वारंटी के साथ मेरे ख्याल से बहुत है दोस्तों। तो इसका कीमत है 3695, मतलब 3695 रुपीज़। ये भी आपको फ्री डिलीवरी मिल जाएगा। और ये भी एक अच्छी रैम होगा, इसका ब्रांड है गीगाबाइट। आपको आइटम वेट होगा 730 ग्राम, और ये DDR3 है। तो उसके बाद आता है रैम के बारी। तो रैम के बारे में मैं देख लेते हैं कौन सा ये रैम है। ये कॉर्शियर वेंजिनस 8 GB DDR3 मेमोरी किट है। तो इसका कीमत 2824 है, मतलब 2824 रुपीज़, और 1.45 रुपीज़ डिलीवरी चार्जेस आपको लगता है, मतलब 1 रुपये 45 पैसा आपको डिलीवरी चार्जेस लगते हैं। तो कुल मिला के हुआ
25 रुपये या 26 रुपये के आसपास। तो ये थी दोस्तों आपका रैम। ये रैम फुल्ली गेमिंग रैम है और एक अच्छी खासी रैम है दोस्तों। ये रैम आप परचेस कर लिए, इसका भी लिंक नीचे मिल जाएगा। आप सब जितना भी यूनिट, जितना भी पार्ट्स मैं दिखाऊंगा आज, तो सबका लिंक मैं नीचे दे दूंगा। तो जाइए और अपना ये फुल्ली गेमिंग पीसी अफोर्ड कर लीजिए या परचेस कर लीजिए। तो उसके बाद ये था आज का रैम। इसके बाद आता है हार्ड डिस्क। तो हार्ड डिस्क मैंने डिसाइड किया है 1 TB तो वेस्टर्न डिजिटल का ये हार्ड डिस्क। मेरे ख्याल से 1 TB बहुत है, या आप बोल सकते हैं इतना ज़्यादा क्यों, जिस व्यूअर्स के मन में है इतना ज़्यादा नहीं ज़रूरत है, फिर भी क्यों? क्योंकि मैं बता देता हूँ आजकल की जो गेम है या आने वाले जो गेम्स आएगा तो वो बहुत ही ज़्यादा बिग बिग साइज में वो गेम्स वगैरह आएगा। क्योंकि आज का ही आप देखें तो जो बैटलफील्ड हार्डलाइन गेमिंग और GTA 5 ये भी बहुत बड़ा बड़ा है। जैसे बैटलफील्ड है 48 GB मतलब 48 GB बैटलफील्ड हार्डलाइन, और GTA 5 है 65 GB के आसपास। तो इतना बड़ा बड़ा गेम आप अपना कंप्यूटर में आप रखना चाहते हैं तो कम से कम ज़्यादा स्पेस तो लगेगी। तो मेरे ख्याल से 1 TB अच्छी रहेगी, क्योंकि आने वाले और आज की गेम में ज़रूर डिफरेंस होगा। तो आप जल्दी से ले लीजिए। तो ज़्यादा का ज़्यादा लेना मेरे ख्याल से अच्छा। आप 2 TB परचेस कर सकते हो, बहुत भी अच्छी बात। उसका कीमत थोड़ी ज़्यादा होगा, इससे करीब 5 से 6 हज़ार उससे भी ज़्यादा हो सकता है। तो ये लेना अच्छा रहेगा, क्योंकि आपका कुछ डॉक्यूमेंट्स, वीडियोस, म्यूजिक भी रहेगा। तो ये लेना अच्छी होगा मेरे ख्याल से। इसका कीमत है 3744 रुपीज़। तो ये भी फीडले पे भी मिल जाता है, और इसका वारंटी भी आपको 3 साल मिल जाएगा, 2 से 3 साल। तो इसका भी लिंक नीचे मिल जाएगा, जाइए और इसका परचेस कर सकते हैं मेरे लिंक से, नीचे डिस्क्रिप्शन में रहेगा। उसके बाद बारी आती है ग्राफिक कार्ड की, जो मेन बात है, जो ग्राफिक कार्ड। तो मेन जो बात है वो ग्राफिक कार्ड 2 GB का ग्राफिक कार्ड है। ये जोटाक GeForce GTX जोटाक GeForce GTX 750 Ti और 2 GB ग्राफिक्स कार्ड है। ये आपको ब्लैक ऑरेंज दोनों कलर कॉम्बिनेशन पे ये मिल जाएगा। इसका कीमत है 9453 रुपीज़। तो CPU के मामले इसका कीमत सबसे ज़्यादा होगा प्रोसेसर के बाद। तो ये भी एक अच्छी ग्राफिक कार्ड है, इसमें भी आप बहुत अच्छे गेम खेल सकते हैं। ये एक बहुत ही अच्छा गेमिंग ग्राफिक कार्ड है। ग्राफिक कार्ड हमेशा गेमिंग के लिए सुविधा रहता है। तो इसका भी आप 3 साल मिल जाएगा। और इस तरह का वो GTX वाला अगर आप लेना चाहे तो मेरे ख्याल से ज़्यादा से ज़्यादा आपको पावर सप्लाई मतलब SMPS जो होता है वो ले लेना चाहिए, क्योंकि इसका पावर थोड़ा एक्सटेंड ज़रूरत पड़ती है इसको। और यहाँ पर देखा जाए तो दोस्तों एक अच्छी ग्राफिक कार्ड ये है, तो आप ये ले सकते हैं। अब देख सकते हैं इसका फ़ैन लगा हुआ है, एक्स्ट्रा कूलिंग सिस्टम इसमें है, इसको ठंडा रखने के लिए एक्स्ट्रा से। तो ये ग्राफिक कार्ड कम, क्योंकि आज हम लोग एक कम से कम दाम पे एक अच्छी गेमिंग पीसी बना रहा है, तो इसलिए मैंने ये सबसे कम लेवल पे एक GTX वाला का सबसे कम दाम पे आता है ये ग्राफिक कार्ड, तो ये मैंने चूज़ किया। ये बहुत अच्छा होगा दोस्तों। उसके बाद बारी आती है कैबिनेट। तो अच्छी खासी एक गेमिंग पीसी तो बनवा ली, पर अच्छी खासी कैबिनेट भी ज़रूरत है दिखाने के लिए, क्योंकि मेरे पास एक गेमिंग पीसी है तो वो आवाज़ देखने के सुंदर नहीं होता तो कोई मतलब नहीं होती। तो मेरे ख्याल से ये 2700 रुपये में बहुत अच्छा एक जेब्रॉनिक्स का एक ग्राफिक CPU है। इसमें आपको 450 वाट का एक SMPS मिल जाता है इसके साथ, और देखने भी बहुत गुड लुकिंग और डैशिंग है। तो ऊपर में सब ऑपरेट करने के बहुत स्विचेस, रीसेट, पावर बटन और सब कुछ मिल जाता है। तो ये थी एक अच्छी, तो मेरे ख्याल से ये बहुत ही अच्छा है। तो ये ले लीजिए जेब्रॉनिक्स का H2 ZEB 528B गेमिंग कैबिनेट विथ 450 वाट SMPS। तो कीमत है 2700 ओनली, और फ्री डिलीवरी पे आपको ये मिल जाएगा। ये देखने में अच्छा है, इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं या आप अगर चाहे इससे कम भी ले सकते हैं, 1300-1500 रुपये के अंदर जो गेमिंग कैबिनेट होता है दोस्तों। उसके बाद आता है
मॉनिटर के बारे में। आपको मॉनिटर तो चाहिए ही होगा, क्योंकि आपको गेम या कुछ देखने के लिए, कुछ डिस्प्ले शो करने के लिए तो आपको एक मॉनिटर तो ज़रूर चाहिए। तो ये है मॉनिटर, सैमसंग का 18.5 सुपर स्लिम एलईडी मॉनिटर। तो ये फुल एंगल व्यू मिल जाएगा आपको। ये 5583 रुपीज़ में आता है और फ्री डिलीवरी भी आपको मिल जाएगा। तो इसका भी लिंक नीचे मिल जाएगा। तो ये देखने में बहुत सुंदर है, गुड लुकिंग है और थोड़ा बहुत बड़ा भी है। तो मेरे ख्याल से कम दाम पे ये अच्छा रहेगा और सैमसंग एक बेस्ट ब्रांड है। तो मेरे ख्याल से मैंने इसलिए इसका चूज़ किया। और आपको इसके में भी 3 इयर्स का वारंटी मिल जाता है। उसके बाद आता है एक कीबोर्ड और माउस का। ये कीबोर्ड माउस फुल्ली गेमिंग है, रेड गियर का एक ड्रैगन स्ट्रोम गेमिंग कीबोर्ड। तो एलईडी माउस कॉम्बो। तो इसमें माउस के अंदर आपको कुछ एलईडी देखने को मिलेगा, जो एक्स्ट्रा लुकिंग और गुड लुकिंग साबित करता है। और ये दोस्तों ये फुल्ली वाटर प्रूफ है, फुल्ली वाटर प्रूफ ये जो। हाँ दोस्तों, तो आप ये ग्राफिक कार्ड अगर लेना नहीं चाहते तो इसका ज़्यादा कीमत देख रहे हैं, तो इसका कीमत बहुत ज़्यादा है, ये लेना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। तो आप क्या कर सकते हो, आप सीधा जाके 710 ले सकते हैं। जोटाक्स GT 710 ये बहुत ही उससे बहुत ज़्यादा कम दाम पे आता है, 2849 रुपये, मतलब 2849 रुपीज़। ये भी फ्री डिलीवरी पे हमको मिल जाता है। तो ये भी आपका अगर इंटेल i5 वाला लेते हैं, ये AMD वाला अगर लेते हैं तो ये भी बहुत अच्छा है। ये इसका जो GT 710 है ये भी 2 GB वाला है और ये जोन एडिशन है। तो ये भी मेरे ख्याल से जोटाक वाला अगर ले लेते तो ये भी अच्छा होगा। अगर ये भी आपको लेने को अच्छा नहीं लग रहा है तो आप ये जोटाक 610 ले सकते। तो जोटाक एनवीडिया GT 730 2 GB DDR5 ग्राफिक कार्ड है, ये भी आप ले सकते हैं। ये भी उससे तो कम दाम पे आ ही जाता है, 5422 रुपीज़, मतलब 5422 रुपीज़। ये भी फ्री डिलीवरी को मिल जाता है। इसका भी आपको 3 साल वारंटी मिल जाता है। और इसका जो GPU क्लॉक स्पीड है वो है 902 मेगाहर्ट्ज़ पे चलता है। और इसका बस स्टैंड PCI Express है 2.0, मेमोरी है 64 बिट और 2 GB DDR5 वाला है। और कूलिंग सिस्टम फैन भी इसमें लगा हुआ है। तो ये भी DDR5 का 2 GB वाला है, ये 730 वाला है और ये भी जोटाक का ही है और ये साइनर्जी एडिशन नहीं है। तो आप ये भी अफोर्ड कर सकते हैं। इसका कीमत थोड़ा GT से ज़्यादा है और ये भी GT वाला ही है, ये GTX नहीं है, मतलब ये DDR3 वाला ही है, ये DDR5 वाला नहीं है। तो फिर भी ये अच्छी परफॉर्मेंस देगा, ख़राब नहीं। तो आप अगर चाहते हैं तो जोटाक GT 610 भी ले सकते हैं। ये थोड़ा कीमत GT से ज़्यादा है पर परफॉर्मेंस GT से थोड़ा कम है। इसका मेमोरी बस है 64 बिट और क्लॉक स्पीड है 810 मेगाहर्ट्ज़ और इसका ये साइनर्जी एडिशन मोड वाला है। तो GeForce GT 610 है, इसका कीमत है 2998 रुपीज़। तो ये भी आप खरीद सकते हैं, ये भी आपको फ्री डिलीवरी मिल जाएगा। इसका भी लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, सारी प्रोडक्ट्स का लिंक, आप जो चाहे वो ले सकते। तो अगर आप ये वाला लेते हैं तो थोड़ा बहुत वो AMD वाला से 30 थोड़ा कम कीमत पे आएगा। और अगर ये वाला लेना ही अच्छा रहेगा मेरे ख्याल से। अगर आपका प्राइस मतलब आपका ज़्यादा कीमत है, इतना कीमत मुझे इतना बजट नहीं है, आपका बजट अगर लो होता है तो आप जोटाक GT 710 ये जाके ले लीजिए, सबसे अच्छा होगा। इससे भी और ये तो अच्छा ही है, तो ये ही ले लीजिए आप 2849, मतलब 2849 रुपीज़। मेरे ख्याल से ये अच्छा होगा दोस्तों, ये ले लीजिए। इसका क्लॉक स्पीड भी ज़्यादा है, इसका वीडियो मेमोरी भी अच्छा है, 2 GB DDR3 है और ये 1600 मेगाहर्ट्ज़ पे चलता है, मतलब 1600 मेगाहर्ट्ज़ पे चलता है। ये विंडोज़ 10, 8, 7 सबको सपोर्ट करता है, यानी कि फिस्ता XP सब सपोर्ट करता है। HDMI पोर्ट भी है, VGA पोर्ट भी है और DL DVI भी को मिल जाता है। तो ये GeForce एडिशन है, तो आप ये ले सकते हैं। अगर थोड़ा ज़्यादा कीमत मतलब थोड़ा और 2000 बढ़ा सकते हैं तो आप 2000-3000, तो आप ये वाला ले सकते हैं, जोटाक एनवीडिया GT 730। मेरे ख्याल से ये इसके और इसके बीच में ये आता है, तो मेरे ख्याल से ये ले लीजिए, ये दोनों तरफ से अच्छा होगा। अगर ये भी आप लेने पाए तो मेरे ख्याल से ये भी बहुत है। आपको GTA 5 अच्छी खासी फ्रेम रेट का आपको खेलने में मिलेगा, 60 FPS भी आप खेल सकते हैं ये अगर ले लेते हो, अगर इंटेल i5 या AMD वाला लेते हैं तो। क्योंकि इंटेल वाला अगर AMD वाला लेते हैं तो बहुत अच्छा होगा,
अगर आप ये वाला ग्राफिक कार्ड लेते, क्योंकि AMD वाला में आप पहले से जीपीयू रहता है, तो मेरे ख्याल से ये वाला आप ले तो ये बहुत अच्छा काम करेगा। अगर इंटेल i5 वाला आप लेते हैं तो ये वाला या ये वाला लेना ही अच्छा रहेगा। दोस्तों ये था ग्राफिक कार्ड वाला कपड़ा। तो नेक्स्ट चलते बाद दोस्तों बारी है AMD वाला का। दोस्तों ये मैंने अब तक जितना भी जो कुछ दिखाया है सब सेम रहेगा। तो पहले में जो प्रोसेसर दिखाया था सब ये चेंज होगा। ये लेना चाहते हैं तो AMD वाला, अगर आप AMD वाला लेना चाहते हैं तो ले सकते, ये बहुत ही अच्छा होगा। AMD वाला में अब क्या होता है, AMD वाला सिर्फ एक CPU नहीं है, वो बल्कि CPU और GPU मिला के एक प्रोसेसर होता है जिसको बोला जाता है APU, ऑल प्रोसेसिंग यूनिट। तो ऑल प्रोसेसिंग यूनिट मतलब आपको GPU CPU दोनों का कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है। और तो दोस्तों ये बात थी आज। तो ये AMD वाला ले लीजिए, AMD डुअल कोर ग्राफिक्स के साथ आता है। तो ये डुअल कोर है, आप बोल सकते हैं डुअल कोर क्यों भाई। हाँ मेरे मतलब डुअल कोर मतलब आप डुअल कोर तो AMD वाला है ना, इसके साथ आपको GPU मिल जाता है। आप एक गेमिंग पीसी बनवा रहे तो कम से कम दाम पे आपका अच्छी गेमिंग पीसी चाहिए। तो उसके अंदर तो मेरे ख्याल से एक अच्छा ग्राफिक कार्ड आप खरीद रहे, एक अच्छा पीसी बिल्डअप कर रहे, तो उसमें डुअल कोर जो प्रोसेसर आता है वो AMD का है, इंटेल का नहीं। तो मेरे ख्याल से बहुत है दोस्तों, तो ये ले सकते हैं आप, बहुत ही अच्छा वाला है। तो 4.1 गीगाहर्ट्ज सॉकेट में है ये, इसका भी आप 3 से 5 इयर्स तक वारंटी मिल जाएगा। ये ज़्यादा पावर तो नहीं लेता, 65 वाट में चलता है ये। और A6 सीरीज़ है ये, आपको ये भी फ्री डिलीवरी मिल जाएगा। इसका कीमत है 4089 रुपीज़। तो ये भी अच्छा है। और जो एक चीज़ आपको बदलना पड़ेगा इंटेल से वो है उसका मदरबोर्ड। तो ये मदरबोर्ड आप ले लीजिए, गीगाबाइट GA78 LMT USB 3 AM3 प्लस AMD DDR3। तो ये वाला जो है वो गीगाबाइट का मदरबोर्ड है, इसमें आप 4 स्लॉट लगा सकते। तो 4 स्लॉट मतलब आप 32 GB तक एक्सपेंड कर सकते ये, 8 GB करके। और वो AMD वाला वो भी इसमें सपोर्ट हो जाएगा, किसी भी बात की चिंता नहीं है दोस्तों। तो इसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। तो सिर्फ ये दोनों चीज़ें आपको बदलना पड़ेगा अगर आप AMD वाला लेते हैं। तो AMD वाला लेने पे आपको ये टोटल यूनिट को प्राइस आएगा 37,354 रुपीज़ ओनली। एंड इंटेल वाला आप लेना चाहते हैं तो 46,110 रुपीज़ ओनली। यानी कि इंटेल वाला आप लेना चाहते हैं तो ये दोनों छोड़ के उसका कीमत आएगा सब सेम रहेगा। सिर्फ ये ग्राफिक कार्ड तो नहीं, सॉरी दोस्तों, ये इंटेल कोर i5 और जो मदरबोर्ड है इंटेल का, ये दोनों सिर्फ चेंज होगा इस दोनों के साथ। तो AMD वाला में क्या है, उसका कीमत भी बहुत कम है, तो वो आपको 37,354 रुपीज़ में आ जाएगा। अगर इंटेल वाला लेना चाहते तो वो थोड़ा महंगा होगा, पर इंटेल वाला ले सकते हैं तो अच्छा होगा, किसी बात की टेंशन नहीं रहेगा क्योंकि आप अच्छा ग्राफिक कार्ड ले रहे हैं। तो वहाँ पर आपका कीमत आएगी 46,110 रुपीज़ ओनली इंटेल वाला। AMD वाला 37,354 रुपीज़। अगर आप सोचते नहीं भाई हमें इतना ज़्यादा रैम ज़रूरत नहीं है, तो मैं बोलूँगा आप एक को छोड़ दीजिए, मतलब एक 8 GB वाला रैम ले लीजिए और AMD वाला यूनिट ले लीजिए। AMD वाला यूनिट में क्या होगा, AMD वाला यूनिट में सिर्फ इसका कीमत भी बहुत कम होगा। और आप एक 8 GB रैम आप इसको कमा देते हैं तो आप किसी नहीं लेते तो सिर्फ मतलब एक 8 GB रैम परचेस करते हैं तो उसका कीमत आएगा 34,530 रुपीज़ ओनली। तो 34,053 रुपीज़ में आ जाएगा ये। तो ये ले सकते हैं दोस्तों। तो ये आज की हमारे पीसी बिल्डअप की कुछ जानकारी थी। तो मेरे ख्याल से हमने आज एक अच्छी, हम सब मिलके एक अच्छी पीसी बिल्डअप किया है। तो ये पीसी आप अगर लेते हैं तो मेरे ख्याल से कम दाम पे बहुत अच्छी पीसी होगा, किसी की तरफ से कुछ भी प्रॉब्लम्स नहीं होगा मेरे ख्याल से। तो ये
आप ले लीजिए। इंटेल i3 अगर लेते हैं तो वो भी चलेगा, उसमें भी बहुत कम खर्च में हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से AMD वाला ये इंटेल i Core 5 वाला लेना अच्छा रहेगा, क्योंकि आजकल जो गेम्स वगैरह है बहुत ही ज़्यादा फीचर्स के साथ आता है, ज़्यादा रिक्वायरमेंट के साथ आता है। तो मेरे ख्याल से इंटेल कोर i5 लेना अच्छा रहेगा, ये AMD वाला लेना अच्छा रहेगा। अगर गेम के लिए स्पेशली आप बनाना चाहते हैं तो ये भी चलेगा। अगर आप सोचते सब दिख से मतलब सब साइड से आपको अच्छा परफॉर्मेंस चाहिए तो मेरे ख्याल से ये वाला अच्छा रहेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में शायद आप लोगों ने जान लिया कैसे एक पीसी बिल्डअप कर सकते हैं कम से कम दाम पे और कम से कम समय में। तो ये पूरा यूनिट आपको परचेस कर सकते हैं मेरे इस वीडियो के नीचे के लिंक से। तो जाइए और हाँ ये यूनिट परचेस कर लीजिए। मेरे ख्याल से एक अच्छी से अच्छी एक पीसी बिल्डअप हम आज ने किया है, तो मेरे ख्याल से मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है ये पीसी बिल्डअप करके। तो दोस्तों जल्दी से जाइए और पीसी को परचेस कीजिए, क्योंकि ये गेमिंग पीसी है और अमेज़ॉन से ये खरीद लीजिए। तो अमेज़ॉन पे हर टाइम अच्छी डील मिलते हैं, तो मेरे ख्याल से ये डील अभी तक है और जाइए ये डील को आप एक्सेप्ट कीजिए और अच्छी से अच्छी प्रोडक्ट लीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो पे और नई जानकारी के साथ। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, थैंक यू एंड टेक केयर दोस्तों। एंड जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक थम्स अप बटन को क्लिक करके लाइक दीजिए और ना पसंद आने पर डिसलाइक दीजिए, मुझे कोई माइंड नहीं रहेगा, आप दे सकते हैं डिसलाइक। और जल्दी से जल्दी दोस्तों प्लीज़ और प्लीज़ शेयर कर दी इस वीडियो को और नीचे कमेंट करना मत भूलिए। और किसी भी सुझाव हो तो वो भी आप कमेंट पर लिख सकता है, कोई किसी की तरह मुझे माइंड नहीं रहेगा, आप लिखिए। वो अच्छे मैंने कुछ बुरा बोल दिया, मैंने कुछ गलत बोल दिया उसका भी लिख सकते, और मुझे पता नहीं था मुझे ये बोलना था तो वो भी नीचे लिख सकते, और अच्छी बात तो आप लिख ही सकते। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे और एक वीडियो में। टेक केयर एंड गुड बाय।